हेलो व्यूवर्स, मेरे सिंपल फूड चैनल में आपको स्वागत है। आज हम सिंपल फूड्स में बनाएंगे चिकन पैकेट्स। बहुत ही टेस्टी बनती है, आसानी से बना सकते हैं। रेसिपी देखने के बाद आपको रेसिपी पसंद आएगी तो वीडियो के नीचे दिया हुआ लाइक बटन को प्रेस कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। चिकन पैकेट्स बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है देखेंगे। यहाँ पे मैं 300 ग्राम चिकन ले ली हूँ, बोनलेस चिकन। इसी तरह छोटे छोटे पीस रहना है। अब चाहे तो खीमा भी ले सकते हैं चिकन का। एक मीडियम साइज बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 3 से 4 बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तीखे के हिसाब से हरी मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टी स्पून काली मिर्ची पाउडर। मैं यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर नहीं डाल रही हूँ, तो देख के डाल लीजिए काली मिर्ची पाउडर। अब तीखा ज़्यादा पसंद करें तो थोड़ा एक्स्ट्रा ले लीजिए। हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, 1/4 टीस्पून गरम मसाला, 1 कप गेहूं का आटा और 1 कप मैदा। यहाँ पे मैं आटा और मैदा 2 मिक्स करके ले रही हूँ। अब चाहे तो सिर्फ आटे से ही बना सकते हैं, नहीं है तो सिर्फ मैदे से भी बना सकते हैं। 2 टेबलस्पून दही, स्वाद अनुसार नमक, शैलो फ्राई करने के लिए ऑयल। चलो प्रोसेस देखेंगे। फर्स्ट एक मिक्सिंग बाउल लेके उसमें एक दही ऐड कर देंगे और ये मसाले गरम मसाला, धनिया पाउडर, काली मिर्ची पाउडर, हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब चाहे तो इसमें नींबू का जूस भी ऐड कर ले सकते हैं। अब अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। ये अच्छा सा मिक्स करने के बाद अभी चिकन ऐड कर लेंगे। अभी चिकन को अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। इसी तरह चिकन को अच्छा सा मिक्स करने के बाद ढक के मैरिनेशन के लिए 10 मिनट तक रख देंगे। तब तक डो बना लेंगे। एक मिक्सिंग बाउल लेके उसमें आटा और मैदा, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक, थोड़ा सा ऑयल, 1 हाफ टी स्पून जितना। फर्स्ट अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। बिना पानी के फर्स्ट अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। ये अच्छा सा मिक्स करने के बाद अब ऐड कर देंगे पानी। थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। एक ही बार पानी पूरा नहीं डाल लीजिए, थोड़ा थोड़ा करके डाल लीजिए पानी को। जैसे चपाती डो बनाते हैं उसी तरह बना लेंगे। 1-2 मिनट तक गूंद लेंगे डो को। अभी गूंदने के बाद थोड़ा सा ऑयल ले लीजिए, 1 हाफ टी स्पून जितना, ऊपर से स्प्रेड करके अभी ढक के रख देंगे। तब तक हम स्टफिंग कर लेंगे। अब एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। अब पैन में 2 से 3 टीस्पून जितना ऑयल डाल देंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। ये ऑयल गर्म होने के बाद इसमें मैरिनेशन करके रखे हुए चिकन को ऐड कर लेंगे। ये चिकन को 1 से 2 मिनट तक ऑयल में फ्राई कर लेंगे, चलाते हुए मीडियम या हाई फ्लेम पे रख के। अभी चिकन में से पानी निकलेगा थोड़ी देर के बाद, तब तक हम फ्राई करते रहेंगे। 2 से 3 मिनट लग जाएंगे। देखो ये चिकन जल्दी ही पक जाएगा, बस 10 मिनट में ही, क्योंकि चिकन के पीसेस बहुत छोटे हैं और फ्राई कर रहे हैं, मैरिनेट करके भी रखे थे। देखो ये चिकन में से पानी निकला हुआ है। अब ढक के लो फ्लेम पे रख के चिकन को 7 से 8 मिनट तक पका लेंगे। इसमें पानी का बिल्कुल यूज नहीं किया मैं। 8 मिनट के बाद मैं निकाल दूंगी। ढक्कन को निकाल के चेक कर लेंगे, चिकन अच्छा सा पक गया है। आपका चिकन नहीं पका हो तो ज़्यादा ड्राई हो जाएगा, तो थोड़ा सा पानी डाल के चिकन को पका लीजिए। ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी पानी की। अब ऐड कर लेंगे इसमें कटी हुई प्याज। अब प्याज को 1 मिनट तक फ्राई कर लेंगे, मीडियम या हाई फ्लेम पे रख के। बस थोड़ी सी कच्ची स्मेल जाने तक ही प्याज को फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने तक। देखो इसी तरह ट्रांसपेरेंट होने के बाद प्याज को अब ऐड कर लेंगे। कटी हुई धनिया पत्ता डाल के अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। एक बार चेक के देख लीजिए नमक करेक्ट है या नहीं। कम लगेगा तो आप डाल लीजिए, मुझे तो परफेक्ट है।
अब गैस को ऑफ कर देंगे, थोड़ा ठंडा होने देंगे। डो ले लेंगे, चपाती डो, एक बार गूंद लेंगे। इसमें लोलियां बना लेंगे, छोटे छोटे बॉल्स। ये लोली थोड़ा बड़े ले लेंगे तो पैकेट्स ज़रा बड़े आएंगे, तो छोटे चाहे तो छोटे भी ले सकते हैं। देखो इसी तरह मैं लोलियां बना ली हूँ। इसमें एक लोली ले लेंगे पेड़ा, तो साइड में रख देंगे ढक के, नहीं तो सूख जाएंगे। ढक के रख लीजिए। थोड़ा डस्ट के लिए मैदा ले ली हूँ, आप चाहे तो आटा भी ले सकते हैं। ये डो का पेड़ा ले लेंगे, लोली यानी कि अब राउंड करके थोड़ा सा डस्ट कर देंगे मैदे में। ये डस्ट करने के बाद अब ये बेल लेंगे। इसी तरह बेलना है कि इस साइड्स पतला बेलना है और बीच में थोड़ा मोटा रखना है। एडजस्ट ज़्यादा मोटा रखेंगे तो फिर हम फोल्ड करने के बाद ज़्यादा मोटा हो जाएगा, इसलिए पतला बेल लीजिए एडजस्ट को। इसी तरह हम पूरी जैसा बेल लेंगे। अब बीच में ये चिकन की स्टफिंग रख लेंगे। थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, बिल्कुल ज़्यादा नहीं रख लीजिए, नहीं तो स्टफिंग बाहर आ जाएगी। अब थोड़ा सा पानी ले लेंगे, एडजस्ट को पानी अप्लाई कर लेंगे। इसी तरह करने से स्टफिंग बाहर नहीं आएगी। तो अब फोल्ड कर लेंगे। देखो इसी तरह अच्छा सा फोल्ड कर लेंगे। पानी लगाने से अच्छा सा चिपक जाएंगे। ये देख के कर लीजिए, स्टफिंग बाहर नहीं आना है। चिकन पैकेट तैयार हो गया है। इसी तरह पूरे चिकन पैकेट्स बना लेंगे। थोड़ा सा शेप दे देंगे। एक प्लेट में रख लेंगे, थोड़ा सा डस्ट कर लीजिए प्लेट को। इस पे रखेंगे तो चिपकते नहीं है। इसी तरह पूरे पैकेट्स बना लेंगे। अब इन पैकेट्स में शैलो फ्राई करके दिखाऊंगी। एक पैन में थोड़ा सा ऑयल लेके ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म होने के बाद अब इसमें जो बना के रखे हुए चिकन पैकेट्स रख देंगे। दो हम फोल्ड करके रखे हुए वो हिस्से को नीचे साइड रख दीजिए। इसी तरह ऑयल में डाल देंगे एक एक करके। मैं यहाँ पे 3 डाल रही हूँ। अब पैन बड़ा ले लेंगे तो और एक डाल सकते हैं। 1 से 2 मिनट तक लो फ्लेम पे रख के पकाएंगे, ये अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। ये देखो आप देख सकते हैं अच्छा सा कलर चेंज हो गया है। अब इसको पलट लेंगे दूसरे साइड। अब इसको 1 मिनट तक लो फ्लेम पे रख के ही पकाएंगे। जो फोल्ड करके रखी हुई है वो साइड पकाने के लिए थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, तो दूसरे साइड ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। 1 मिनट बस फ्राई हो जाएगा अच्छा सा। ये थोड़ा कलर चेंज होने के बाद इसी तरह ये पूरे साइड भी अच्छा सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लीजिए। मैं ऑयल थोड़ा कम ही डाली हूँ, अब ज़्यादा डालेंगे तो इसी तरह करने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा ऑयल होगा तो अच्छे से फ्राई हो जाएगा। चारों साइड्स पे हम पलटते हुए इसी तरह अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखो अभी अच्छा सा फ्राई हो गए ही। अब एक प्लेट में निकाल दूंगी मैं चिकन पैकेट्स को। इसी तरह पूरे चिकन पैकेट्स को बना लेंगे। बनके तैयार हो गई ही टेस्टी चिकन पैकेट्स। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। अब एक कट कर लूँगी मैं। इसी तरह सर्व कर सकते हैं, कट करके भी सर्व कर सकते हैं, और चाहे तो थोड़े वेजिटेबल्स भी डाल के बना सकते हैं। बनके तैयार हो गई ही टेस्टी चिकन पैकेट्स। बच्चों को बड़ों को सबको बेहद पसंद आएंगे। ये स्नैक्स के जैसा दे सकते हैं, सुबह के ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हैं। गर्मा गर्म ये चिकन पैकेट्स को आप मेयोनीज या केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। कैसी लगी फ्रेंड्स मेरी आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए। कैसी लगी मुझे कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।